और भाई बड़े दिनों बाद आज हम व्लॉग बना रहे हैं, तो थोड़ा सा वही एक काम में बिजी रहते हैं। अभी बाइक का छोटा सा ये साला एक तो इसमें आवाज़ आ रही है, पीछे मैं दिखाता हूँ आपको। आवाज़ तो कैसे सुनाऊँ, अभी पीछे कैमरा कहाँ लगाऊँ मेरे ये समझ में नहीं आ रहा। तो देखो अभी इसका दूसरा वो सर्विस होने वाला है। 500 किलोमीटर रोज चलानी है, एक इधर उधर राइड मार के आनी पड़ेगी मेरे को, वो मैं जा नहीं पा रहा। तो अभी मैं वो दिखाता हूँ आपको, छोटा सा एक दो प्रॉब्लम। और ये आवाज़ बहुत ज़्यादा कर रहा है। मैं वो सोच रहा था नंबर प्लेट का है, नहीं। मैं बोला सोकर का है, नहीं। एक तीसरी और निकली, उसका ये आवाज़ हो सकता है। नंबर प्लेट तो मैंने भाई 3 जगह सही करवा ली, बेचारी जो मतलब ऐसे ही खुलवा रहा था, लगवा रहा था, कोई लॉजिक नहीं बन रहा। अभी दिखाता हूँ मैं प्रॉब्लम कहाँ है। तो देखो कुछ ऐसी बाइक है वो लग रही है अभी, ठीक है, लेकिन प्रॉब्लम बताऊँ, ये वाले सोकर में सिटी की सी आवाज़ आ रही है जब खड्डे में जा रही है, नॉर्मल नहीं। ये प्रॉब्लम मत समझना। फिर मैंने बंद नहीं की इसको। ये ब्रेक पीछे वाले लग ही नहीं रहे, डम ब्रेक क्या बोलते हो, डम्प ब्रेक कुछ ऐसा बोलते हैं ना, वो लग रहे हैं। मतलब ये देखो, ये भी घिस गया। ऐसे दबाता हूँ ना तब जाके कोई ब्रेक लगता है। थोड़ा सा इसका ब्रेक है, मेरे को लगता है जब ये सही किया था ना रेम, तब सही से नहीं हुआ, तो ये वाला ब्रेक नहीं लग रहा। अरे एबीएस ब्रेक भाई फेल ही नहीं होता, ये एबीएस छोड़ो, नॉर्मल ब्रेक ही नहीं लग रहा साला। तो एक ये बज रहा है, एक तो ये बज रहा है। मैं इतने दिन से सोच रहा था ना कि नंबर प्लेट बज रही है, सोकर का अभी पूरा कंफर्म नहीं है। इनका देखो मैं नहीं बोल सकता, ठीक है, लेकिन ये बज रहा है, ये खड्डे में बहुत भयंकर बज रहा है अभी तो। और रुक जाऊं, एक ये पैंट का पूछा है भाई, तो ये पैंट बड़ा यार साला 2 महीने में इतना देखो धीरे धीरे उतर रहा है। तो ये तो स्प्रे करवाना पड़ेगा, देखते कोई बढ़िया कोई पेंटर मिलेगा उससे ढंग से करवाएंगे, उतरे ना है। ये इतना लो पता नहीं क्यों, लेकिन ये उतर रहा है अभी। तो भाई ये मत बोलना, मेरे को पहले बता कमेंट में करो भाई, तेरे वाली बाइक में कुछ ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आ रही। प्रॉब्लम नहीं है मतलब ठीक है, बेसिक सा है। 1-2 चीज़ें जो मैंने बताई है कुछ ज़्यादा। ये आवाज़ तो इसके चक्कर में 2-3 बार नंबर प्लेट खुलवा लिया मैंने। तो अब जैसे दूसरा सर्विस होता है पूरा एकदम बढ़िया से करवा के लाएंगे। ऐसे कोई प्रॉब्लम नहीं है कि भाई तेरे वाली बाइक में प्रॉब्लम नहीं है, नॉर्मल मैं बता रहा हूँ। आगे वाला जो सोकर है वो थोड़ा आवाज़ कर रहा है। यहाँ पे किसकी आवाज़ आ रही है देखो, पता नहीं मेरे को। और एक ये हो गया, और एक और है, कौन सा था भाई, सारी चीज़ें याद भी तो नहीं रहती, फिर पता चलता है कि ये था। देखो आगे से तो इसका लुक है ना बहुत खतरनाक है भाई, अल्टीमेट। लेकिन अब जब दूसरा सर्विस होगा उसमें जितनी भी इसकी छोटी छोटी जो भी प्रॉब्लम है वो सारी सही हम करवा लेंगे। तो ऐसी कोई दिक्कत वाली बात नहीं है कि भाई ये थोड़ी ना होता प्रॉब्लम, अरे आ जाती है, छोटा मोटा है, कोई बड़ा इश्यू नहीं है। बाकी सब सही है। अभी रिम विम सारा खड्डे में देख के चलाना पड़ रहा है भाई, डर सा है ना वो बैठ गया अभी। और कोई प्रॉब्लम नहीं है, माइलेज वाइलेज छोड़ दो, अभी कुछ भी नहीं। अभी बस ये तीसरी आवाज़ इसकी निकली है भाई। अब देखो उनको दिखाता हूँ और बोलता हूँ ये सही करो, मुझे नहीं पता। अरे बहुत ज़्यादा आवाज़ करो, एकदम बड़े से बोलता है, सोकर वोकर हिल रहे हूँ। इसके चक्कर में तो इसका भाई 3-4 बार खुलवा के सही करवा लिया। वॉशिंग भी नहीं करता हूँ उतना, पहले मैं वॉशिंग करता था ना, मेरे को लगता है ज़्यादा पानी डालने से ही हो गया। अरे भाई इतना गंदा लग रहा है ये तो कि भाई 5-4 साल हो गए बाइक को, अब कलर डैमेज होना शुरू होगा और अब कुछ नहीं कर सकते। कल आई थिंक कोई ना छोटे मोटे ट्रिप पे निकलेंगे और भाई फिर इसका सर्विस करवाना, क्योंकि ये थोड़ा सही करवाना है। यहाँ पे किससे करवाऊँ यार, फालतू का खोल के गिर देगा, कुछ होगा भी नहीं। तो इसका 6000 किलोमीटर करो, 6000 नहीं करना, मतलब 5800 ही करना है। जयपुर जाऊँगा तो 200 तो वैसे ही हो जाएगा। तो उसके बाद देखते हैं। ये देखो ग्लास कल परसों फिर कर दिया, पिघल गया ग्लास, टेढ़ा हो गया भाई। ये ऑन करके भूल गया था और भाई गड़बड़ हो गया। ये भी एक लोचा है भैंस की टांग, लेकिन अब कोई प्रॉब्लम नहीं है, ओके है एकदम से। और मिलते हैं अभी सर्विस वाले दिन ही, पहले एक ट्रिप होगा फिर देखता हूँ क्या करना है। सर्विस अब देखो दूसरा कब तक होगा, डेट तो मैं नहीं बता सकता क्योंकि अभी चला कितना वो बता देता हूँ आपको। तो अपनी बाइक है रेंज ट्रिप बी टोटल तो दिखाएगा ना, ये देखो 5450 5450, तो लगभग मेरे को 500 किलोमीटर चलाना नहीं है। 500 तो हो गया है, ये मेरे को बस 300 से 400 किलोमीटर और चलाना है भाई। 300 किलोमीटर और चलाना है, फिर हम लेके जाएंगे, ठीक है। कल लो भाई, कल पक्का आपको व्लॉग देखने को मिल जाएगा। परसों रेडी रहो, रेडी सब्सक्राइब कर लो तब तक। जब तक इसको मैं टायर साफ नहीं करता हूँ ना इसकी, तो टायर साफ करने तक भाई इसका लुक बनता ही नहीं है। बट आगे से इसका लुक बहुत डेंजर, फॉग लाइट लगा रखे है ना उनकी वजह से, और ऊपर मैंने थोड़ा बल्कि सा लुक लगता है अजीब सा। लोडेड बाइक कर ही नहीं सकते यार इसको वैसे, मतलब वो टॉप बॉक्स लगा के, टॉप बॉक्स तो इस पर लगेगा नहीं ढंग से। इंजन की बत्ती जल रही है, वो गायब हो गई।
यार पुलिस कभी कभी ऐसे पुलिस नहीं रगड़ना चाहिए साला, ज़्यादा पुलिस रगड़ने के भी साला ऐसे अजीब से अचानक। ओके देखो एवरेज का तो मैं कुछ नहीं बोल सकता, मैं सोच रहा था कि 35 से ऊपर तो जाएगा, लेकिन भाई लॉन्ग राइड जब होगा ना अपना फुल टंकी तब पता चलेगा। अभी तो 32 का ही आ रखा है एवरेज, छोड़ो कभी कोई चला लेता कभी कोई, तो उसके चक्कर में क्या ना अभी भाई एवरेज की। ब्रेकर साला नई नई सड़क थोड़ी ना बनाई है ये तो भाई, ऊपर ऐसे मिट्टी के ऊपर कंक्रीट डाली है। अरे ब्रेकरों पे तो कम से कम मत डालते भाई, ये दिख भी नहीं रहा और भी होगा आगे ब्रेकर। ब्रेकर है। ओके एक और तेरी ऐसी की तैसी। हाँ तो देखो मैं अब बताता हूँ आपको, ठीक है। देखो ये ऐसी कोई, मैं फिर बोल रहा हूँ, मेरे को पता है बंदों का कि वो कमेंट ऐसे ही करेंगे तेरे वाले बाइक में ज़्यादा ही प्रॉब्लम आ रही है। नहीं प्रॉब्लम नहीं है, देखो नॉर्मल सा की है, एक दो आवाज़ें आ रही है। थोड़ा पीछे वाला ब्रेक है ना, ABS ब्रेक लगा रखा है मैंने, ब्रेक लगा रखा है देखो, और आवाज़ कर रहा वो अलग। आगे वाले सोकर में खड्डे में जब जाएगी ना तब ऐसी अजीब सी आवाज़ आती है, वो तो देखो अब पता नहीं सही कैसे होगा, लेकिन पीछे वाला सही हो सकता है, वो पीछे वाला तो ज़्यादा ही है। ला ये देखो भाई, मैं सोच रहा था नंबर प्लेट का आवाज़ ससुर का नाती है भाई, ये ब्रेकर वाला बज रहा है, ये कुछ तो गड़बड़ है। दया पता करो कि क्या गड़बड़ है। दया क्या पता करे, एक तो मैं भाई काम में बिजी हूँ, ढंग से व्लॉग भी नहीं बना पा रहा हूँ, एक व्लॉग बढ़िया। अब देखो फिर क्या, मैंने कमेंट पढ़ लिया तो बंदे बोले भाई ट्रिप पे जाओ, तो मेरे को पता लग गया यार अब ट्रिप की वीडियो डालूंगा। ट्रिप पे मैं निकल नहीं पा रहा क्योंकि इसका दूसरा सर्विस है वो करवाना है, तो दूसरा सर्विस करने के बाद ही भाई लॉन्ग ट्रिप है। लॉन्ग ट्रिप का मतलब समझ रहे हो। ओके गलियों में इसलिए भगा रहा हूँ मैं ताकि आवाज़ आए इसकी, लेकिन जब भी सुन, ये देखो पीछे तो भयंकर है, ऐसे लग रहा है मैं क्या बताऊँ अभी, कैसे सुनाऊँ यार पीछे वाली आवाज़ भी तुमको। ओहो ऊला। हाँ एक बात है भाई, मैं थोड़ी रफ तो चलाता हूँ, रफ का मतलब जैसे उसको रफ ऐसे नहीं कि ब्रेक खड्डों में क्या मैं धीरे नहीं चलाता एक तो, और ब्रेकरों पे धीरे नहीं करता, तो वो मैं अभी कोशिश करता हूँ कि मैं धीरे करूँ। तो यार हाँ अब सही है, तो ब्रेकरों पे और वहाँ पे मैं थोड़ा कोशिश कर रहा हूँ धीरे ही करूँ, वरना बाइक बच जाएगी यार। मेरे को पता है, अब मेरे पास थी MT-15, वो मैं बहुत भगाता था खूब, वो ब्रेकरों पे उछली और खूब खड्डों में गई है भाई, एक नट बोल्ट तक ढीला नहीं हुआ उसका आज तक। वो भी तो मैं उसके व्लॉग भी तो नहीं बनाता था ना। बाइक है, बाइक की नज़र मेरी लगी हुई है इस बाइक को। बाइक खतरनाक है भाई, बाइक में कमी छोड़ो, तुमको कुछ भी कमी नहीं मिलेगी। देखो होंडा CB350 है ना, उसका लुक थोड़ा क्लासिक की साइड जाता है, क्लासिक है ना वैसा क्लासिक 350, लेकिन हाईनेस अगर लोगे ना तो वो भाई आपको अलग फील देगी, मतलब थोड़ा लुक अलग है। और आगे से अगर तुम फोग लाइट मेरे वाली पर यार मैं, हाँ साइड स्टैंड है वो भी तो चाहिए, वो साइड स्टैंड सॉरी ये लेग गार्ड वाला भी तो मेरे को चेंज करवाना है, लेग गार्ड है ये भी मैं चेंज कराऊंगा, देखते हैं अभी। लेग गार्ड तो सर्विस के टाइम पे उनसे ही करवाऊंगा, बस ये फॉग लाइट कैसे उतारेंगे उसका नहीं पता साला मेरे को। तब तक तो भाई चल रहा है, और देखो अब नेक्स्ट व्लॉग डिले हो गए हैं भाई अभी, लेकिन पटरी पे जल्दी उतारते हैं हम व्लॉग वाले चैनल को। मोनेटाइजेशन हो गया सही बताऊं तो अभी तो। अरे यार चलो, लव यू, सब्सक्राइब कर लो, और इंस्टाग्राम का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल रहा हूँ, फॉलो कर लेना। सर्विस अब देखो दूसरा कब तक होगा, डेट तो मैं नहीं बता सकता। चलो फिर तब तक बाय बाय।